तो दोस्तों, चलो आज मस्ती करते हुए एक साइंस मिस्ट्री सुलझाते हैं। जब आप गर्म पानी डालते हैं तो उसकी आवाज ठंडे पानी से क्यों तेज होती है? अरे, इसका सीधा सा जवाब है पानी का चिपचिपापन। देखो, गर्म पानी कम चिपचिपा होता है तो वो आसानी से बहता है और इसीलिए उसकी आवाज भी ज्यादा तेज सुनाई देती है। वहीं ठंडा पानी ज्यादा चिपचिपा होता है जिससे उसकी आवाज थोड़ी धीमी पड़ जाती है। अब इसको घर पर ट्राई करके देखो। गर्म और ठंडा पानी अलग अलग बर्तनों में डालो और फर्क खुद सुन लो। साइंस कितना मजेदार होता है ना? तो अगली बार जब भी पानी डालो तो ध्यान से सुनना और अपने दोस्तों को भी इस मजेदार फैक्ट के बारे में बताना।